हेलो दोस्तों, Hello friends, सब्सक्राइब द चैनल and press the bell icon to never miss an update। है दोस्तों, वेलकम टू टेक्नो गेमर 99.99। आज के इसमें दिखाएंगे कि हाउ टू सेट रिंगटोन इन सैमसंग Z1। तो चलिए शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन इनेबल कीजिए, जैसे आप मेरी नई वीडियो जल्दी देख पाएँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले अपनी सेटिंग जाइए, सेटिंग जाने के बाद साउंड एंड नोटिफिकेशन पे जाइए, फिर रिंगटोन जाइए। यहाँ देखिए बहुत सी रिंगटोन दी हैं जो आपको पसंद लगा सकते हैं। पर इसमें से अगर कोई पसंद नहीं है तो मेन्यू पे जाइए, फिर वहाँ ऐड दिया जाएगा, ऐड जाइए, जो आपको यहाँ पसंद हो उस पर पसंद है उसे लगा दीजिए, डन कर दीजिए और आपकी रिंगटोन लग चुकी है। बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।